टीवी को धो के मस्त चमका देता हूँ, एचडी चैनल भी चलने लगेंगे। चलो टीवी तो धुल गई। अबे साले तू ये क्या कर रहा है, टीवी को क्यों धो रहा है, पूरा पागल है क्या? पूरा टीवी को खराब कर दिया तूने, साला पीछे हट तू। साला कलुआ तूने पूरे धुले हुए कपड़े भी बर्बाद कर दिए, तेरा क्या करूँ मैं? कलुआ 6 बजे से पहले टीवी ठीक करवा के ला, मुझे आईपीएल देखना है। खड़े मत रहे, चल जल्दी जा, 6 बजे से पहले टीवी ठीक हो जाना चाहिए। अबे पूरा टीवी गया, अब मैं कैसे देखूंगा आईपीएल? कलुआ साला तेरा दिमाग सही करता हूँ। आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो।